क्योंकि जब 2004 में ताइवान में एक व्हेल मरकर बीच किनारे आ गई थी तो कुछ लोग उसे एक ट्रक में डालकर शहर ले जाने लगे, जहां रास्ते में सभी लोग उस व्हेल को ही देख रहे थे। लेकिन शहर जाते वक्त बीच रास्ते में ही डिकम्पोजिशन की वजह से व्हेल की बॉडी में गैसेस बनने लगी और देखते ही देखते गैसेस का प्रेशर इतना ज्यादा बढ़ गया कि अचानक से व्हेल बॉम्ब की तरह फट गई। उसके टुकड़े हवा में उछल गए। बिल्डिंग, कार्स और आसपास मौजूद सब लोग व्हेल के खून और टुकड़ों से लाल हो गए और तब लोगों को समझ आया कि मरी हुई व्हेल किसी टाइम बॉम्ब से कम नहीं होती।